दोस्तों बहुत सारे लोग सुबह ये गलती करते हैं, बट आप अगर अपनी गाड़ी मेंटेन रखना चाहते हैं तो ये गलती कभी मत करना। जब कभी भी मॉर्निंग में आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको गाड़ी जो है आपको कोल्ड स्टार्ट करना है। मैं बताता हूँ, कोल्ड स्टार्ट करके छोड़ देना है जब तक उसका आरपीएम जो है वो सेटल डाउन नहीं हो जाता 800 तक। एसी आपको बंद करना है, आरपीएम गाड़ी स्टार्ट करके आपको छोड़ देना है, उसका आरपीएम जब तक सेटल नहीं हो जाता। इससे क्या होगा, आपकी गाड़ी जो है लंबे समय तक मेंटेन रहेगी और आपकी गाड़ी में और एवरेज में भी अच्छा खासा फर्क पड़ेगा। अगर आप नॉर्मली सुबह इस आरपीएम में अगर गाड़ी चलाना स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी जो है वो जर्क खाएगी और आपको एवरेज में भी गाड़ी दिक्कत दे सकती है।